अब इसके बाद जो 9th पॉइंट, अगला पॉइंट जो है वो है कि इंजन की नॉइज़। आप इंजन की नॉइज़ से भी पहचान सकते हो कि इंजन में कोई प्रॉब्लम है कि नहीं है और कोई अब नॉर्मल नॉइज़ तो नहीं है। वो इंजन की नॉइज़ कैसे चेक करनी है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो फिर से मैं बाइक स्टार्ट करूँगा, आपको 9th पॉइंट भी चेक करवा दूँगा। जैसे कि अभी बाइक स्टार्ट है तो मैं आपको इंजन की तरफ लेके चलता हूँ। तो यहाँ से हमें एग्जॉस्ट करके ज़्यादा सुनाई नहीं दे रहा, तो हमने क्या करना है, साइलेंसर के सामने हमें मुंह बंद कर देना है साइलेंसर का। अब साइलेंसर का मुंह बंद है तो हम चेक कर पा रहे हैं कि कोई भी इसमें अब नॉर्मल नॉइज़ नहीं। ये इतनी नॉइज़ तो नॉर्मल होती है इसकी, तो इंजन की नॉइज़ भी ठीक है। आपने ऐसे ही इंजन की बात चेक कर लें। आपको इंजन का नॉइज़ ज़्यादा लग रहा है तो आप ज़रूर चेक करवा लेना।